पहले दिन उठाता मेरा नेवर डिस्प्ले ना भी टली आती इंग्लिश से सीधा शरीर लूज छोड़ दिए लूज छोड़ दिए ओ माय गॉड हाँ हाँ लूज छोड़ दिए पेट है क्या पेट में धौल सर भी है तो तेरे पे वो तो बराबर हिट करना पड़ी बाद में ये तो मोन नहीं थी टेक्निक थी वो वाल खोलो बाहर है या तो लेटरिंग लागे है क्या ऑस्टियोपैथी आती था गई लीवर वो दूधे रही है कौन सा है बराबर एक मिनट और था पड़ी अगर महसूस हुई है अब तो रोको तो मना अंदर दिया तो एक मिनट लीवर पूरा लीजो है फोटो काटा कहीं दी थी हेड नहीं फोटो ले रही थी लूज छोड़ दिए श्वास लो छोड़ो बैक पग गिरा करो ये बेंड करो बेंड करो वो पेन दे दियो वो वाला लीवर वाला भागेगा और बड़ी आंख कब्जी वेरी है हाँ मेटल फिटल हो है के सब पूरा मिस्टेक है कि और वजह का पूरा गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है सीधा ग्राफ सीधा ग्राफ श्वास लो छोड़ो श्वास लो छोड़ो वहाँ भी दवाई खा मैंने अब तो देखो अभी देखो कटा दर्द कर रही है वो बताओ हल्को से दर्द है तुम और मैं थोड़ी सूजन आई और मैं थोड़ा बराबर हेक कर दियो को ठीक है उल्टी हो गई थी ना उल्टी नहीं है उल्टी जीरो हुई हो तो हां नहीं गैस भी ऐसी कोई दवा है तो गैस से दवा गैस घणो છે મને गैस की दवाई मोटो दी फिलहाल पेट तो साफ है हमें देखो है हम खाली नाभि में दर्द वीडियो देखो है व्हाट इज वीडियो बिस्ते देखो है अटैक अटैक बंद भी हो सब रख पड़ियो अटैक वो वाला ओइस वो अटैक को कहूं मैं हाँ बैठो एक बार बैठो लीवर लिफ्ट करो ये करो
ये तो ये आड़े पर हाँ उबा बैठो बैठो ओवारो है कि ओवारो लीवर वाला भाग हाँ। तो थोड़ा नीचो आई है और थोड़ा गैस वो को के भाई जरा गैस सबका मारे गैस रो प्रॉब्लम तो थोड़ा काफी टाइम थी मां तो है से हो लीवर अटे वो दर्द है हां लूज छोड़ो अगर उल्टा हुआ थोड़ा हटा दो थोड़ा से एकदम उल्टा हुआ कपड़ा से गैस वाला दर्द वे के अटैक हुआ दर्द वे ओ वैसे हाँ लूज छोड़ श्वास लो छोड़ो श्वास लो छोड़ो श्वास लो छोड़ो श्वास लो छोड़ो श्वास लो श्वास लो श्वास लो श्वास लो मारे पड़ो मासे यू आवाज और पग सीधा करो गर्दन वन साइड करो छोड़ो श्वास लो छोड़ो श्वास लो अभी ये करो शरीर बिल्कुल एकदम हल्का हो जाए कायरोप्रैक्टर करेगी हो गए एकदम तो शरीर पूरा दवाई खावा रही है अब आगे थोड़ा हल्का सा गया यू हाँ तिरछा लो तिरछा तो पग सीधो कर हां ये शरीर गर्दन विंदा करो एक हाँ बस सब ब्रीफ लगे वो पग सीधो करो लिफ्ट करो श्वास लो लंबो हालो पग सीधा करो सीधा करो सीधा एकदम हाँ बस अंदर तो पोलियो अबे ठीक है हमको पढ़ियो लूज छोड़ दियो लूज छोड़ दियो गर्दन ढीली छोड़ दी हाँ कोई फ्रैक्चर वैक्चर तो कोई नहीं श्वास लो छोड़ो खसोड़ो रीढ़ी हड्डी में हमें एडा पाओ आराम वन साइड टर्न होगा थेरेपिस्ट पीपल बॉडी रीजन को दवाई खावा रही जरूरत नहीं भाई लॉक करो एकदम गर्दन सीधी करो और फिंगर लॉक करेगा हाँ गर्दन सीधी करो भाई फोल्ड करो बैंड शरीर लूज छोड़ो लूज एकदम लूज छोड़ो हाथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी हाथ है गला देते दुखे पर मैं ओ ए तो भाग है के ये तो पर हमें ठीक करो हमें ठीक करो अभी देखो आगे देखो पेट पूरा देखो शरीर एकदम लूज भी हो एकदम लूज हो गया वो पेट दर्द है कटा दी हम तो दर्द नहीं है ठीक है शरीर सफा जा रहा है खराब हो गया